नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुनील कुमार। एसके इलेक्ट्रिकल चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज फिर हमारी स्पार्टन की एक कटिंग मशीन ख़राब हुई है। SCM52V ये कटिंग मशीन है। तो वैसे तो ये धूप में रखी हुई, तो 46 डिग्री टेम्परेचर चल रहा है अभी। तो धूप में हम इसे ठीक करने में बड़ी दिक्कत महसूस कर रहे थे, इसलिए हमने इसको रखा है -1 अपने बेसमेंट में। और यहाँ पे छाँव भी है, थोड़ी हवा भी लगे, यहाँ पे हम खोलेंगे और हमारे साथ में हमारे स्टाफ भी हमारा साथ देंगे। तो आज इसकी फुल वीडियो आपको मिलने वाली है। इसमें जो भी प्रॉब्लम होगी, इसमें बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था, हमें इसमें डाउट है कि इसका कोई बैरिंग ख़राब है, तो इसलिए हम इसको खोलकर इसको आज ही ठीक करेंगे और आपको ये वीडियो पहुंचाएंगे। वही प्रोसेस शुरू हो जाएगा। ये कवर उतार लेंगे और फिर ये हैंडल खोल लेंगे हम। हैंडल खोलने के बाद में ये स्प्रिंग जो इस पर चढ़ा रहता है, ये स्प्रिंग होता है जो हमारी निब को दबा के रखता है। और वो कैसे, कपलिंग कैम जो होती है वो निब को दबा के रखती है और ये कपलिंग कैम को खींच के रखता है। तो जब तक ये खींच के रखेगा तब तक ये ब्लेड बाहर नहीं आने देगा। और जब ये ऊपर की तरफ हम हैंडल को नीचे दबाते हैं, ऊपर की तरफ उठ जाती है, तो निब बुल गियर जो इसमें बड़ा गियर होता है उसमें कनेक्ट हो जाती है और ब्लेड वाली कनेक्टिंग रोड जो है वो बाहर आ जाती है और सरिया इस तरह से कट जाता है। तो हम इसका ऑयल भी निकाल लेंगे। नीचे की तरफ इसमें एक बोल्ट रहता है, और या फिर उसको नोब भी कह सकते हैं, तो उसको हम खोल लेंगे और यहाँ से इसका जितना भी ऑयल होगा वो निकाल लेंगे। और फिर ये प्लेट खोलनी शुरू करेंगे। सारे के सारे बोल्ट खोलने के बाद में इसमें जहाँ पे प्लेट में थ्रेड आपको दिखाई देंगे, वहाँ पे 3 जगह पे ऐसा सिस्टम रहता है। यहाँ पे इसमें ऑप्शन रहता है जिसमें हम बोल्ट लगा करके उसको टाइट करते जाएंगे, तो प्लेट को बोल्ट बाहर की तरफ खींचते लाएंगे। और इस तरह से ये प्लेट, इसमें हमें छेड़ी हथौड़े की ज़रूरत नहीं पड़ती है और ये अपने आप बाहर आती चली जाती है। जैसे जैसे हम बोल्ट टाइट करते जाएंगे वैसे वैसे ये बाहर आती चली जाएगी। तो कवर सारे हम उतार लेंगे। अगर हमें ये इसका बड़ा वाला फ्लाई व्हील जो है वो खोलने की ज़रूरत पड़ी तो वो भी खोलेंगे, नहीं तो हम पहले इसकी बेल्ट उतार लेते हैं। और बेल्ट उतारने के लिए एडजस्टर को हम बिल्कुल लूज़ करेंगे और लूज़ करने के बाद में बेल्ट आसानी से उतर जाएगी। यहाँ से ये एडजस्टर इसका लूज़ हो जाता है और बेल्ट आसानी से उतर जाती है और यहीं से बेल्ट इसकी टाइट भी होती है। तो अब हम इसको प्लेट को बिल्कुल बाहर निकाल लेंगे। तो बोल्ट तो हमने सारे खोल दिए हैं और उसमें हम उसको प्रेस भी कर रहे हैं। तो B76 की बेल्ट है इसमें, आप देख सकते हैं B ग्रुप की 76 नंबर की बेल्ट इसमें लगती है। तो अभी थोड़ी सी बची है, आप देख सकते हैं धीरे धीरे बाहर आ रही है। तो अगर आपको ऐसा लगे कि एक बोल्ट बिल्कुल ज़्यादा टाइट चल रहा है तो उस टाइम पे आपको ध्यान देना चाहिए कि किसी एक तरफ से ज़्यादा प्लेट आई हुई है और एक तरफ से कम। तो बराबर बराबर तीनों बोल्ट को करते रहें और ये आसानी से बाहर आ जाती है। और इसमें अभी हम देखते हैं कि कोई बैरिंग ख़राब है या कोई और दिक्कत है, लेकिन यहाँ पे ये बुश ऐसा लग रहा है यहाँ तक ऑयल नहीं पहुँच रहा है, तो जिसकी वजह से दिक्कत आई है। तो इसमें कचरा भी भरा हुआ है। तो इस जहाँ पे ऑयल जाने का रास्ता रहता है, कट रहता है जिसमें से ऑयल अंदर जाता है बुश में, तो उसमें इसमें कचरा भरा हुआ है। बैरिंग भी हम चेक करेंगे। तो अभी इसको बिल्कुल साफ़ भी कर लेंगे और बैरिंग हम देख लेते हैं बैरिंग में क्या दिक्कत आई है या फिर सिर्फ बुश की प्रॉब्लम है। तो बैरिंग देखने में बिल्कुल सही लग रहे हैं, बैरिंग में कोई दिक्कत है नहीं, लेकिन फिर भी हम इनको निकाल के इसका बुल गियर बाहर निकालेंगे और उस तरह से हम इसको बिल्कुल अच्छी तरह से पैक करेंगे जिससे कि इसमें कोई ज़्यादा नुकसान हमें दिखाई दे नहीं रहा है। नहीं तो बैरिंग अगर ख़राब होता तो उसकी गोली या तो इसमें से निकली हुई नज़र आती या फिर उसमें ज़्यादा प्ले नज़र आता, हमें हाथ से टेढ़ा मेढ़ा हो जाता हो आसानी से, लेकिन ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। तो बैरिंग बिल्कुल सही चल रहे हैं, बैरिंग में इसकी कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी हम फिर भी इसके बैरिंग को निकाल के कपलिंग कैम ये खोल लेंगे और जो है ना बैरिंग को निकाल लेंगे। बैरिंग में हमें पुलर की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि इस जगह पे हम छेड़ हथौड़े से बैरिंग को नहीं निकाल पाएंगे और इस जगह पे हमें पुलर की मदद लेनी पड़ेगी। पुलर हमारे पास में ऑलरेडी है, तो पुलर से हम इसको कर लेंगे। और यहाँ पे हम इसकी ये जो निब है, निब गाइड प्लेट है इसकी, ये भी हम चाहे तो खोल सकते हैं, नहीं तो वो बुल गियर के साथ में ऐसे ही बाहर आ जाएगी। तो अभी हम देख सकते हैं, देखो इसको बिल्कुल आसानी से हम घुमा रहे हैं तो ये घूम भी रही है। तो बैरिंग बिल्कुल ठीक है, बैरिंग में इसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आवाज़ जो आ रही है वो यहीं बुश में से ही आ रही है। ये हिस्सा बुश में रहता है और बुश में ऑयल नहीं पहुंच रहा है, ये रास्ता इसका ब्लॉक है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हमें आई है। यहाँ पे ऑयल नहीं पहुंच रहा है इसके अंदर, तो ये रास्ता सारा हमें क्लियर करना पड़ेगा। और बुश के अंदर भी जो इसके कट रहते हैं, जिसे हम घाट भी बोल देते हैं और इसके ग्रूव भी बोल देते हैं टेक्निकल भाषा में, तो वो इसके बिल्कुल चौक हो गए होंगे। इसमें सारा कचरा भरा हुआ है, तो इसलिए वहाँ पे ऑयल नहीं पहुँच पा रहा है, जिसके कारण से ये बुश सूखा चल रहा है। तो अभी हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। तो क्योंकि इस तरफ का तो हमने देख लिया, दूसरी तरफ का भी हम साफ़ करेंगे क्योंकि एक तरफ का करने से काम नहीं चलेगा हमारा। तो इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि ये शाफ्ट जो है वो हमेशा नहीं घूमती है, हमेशा सिर्फ ऊपर का जो बड़ा गियर है वो घूमता रहता है। और ये शाफ्ट जब ही घूमती है जब इसमें जो कपलिंग लगी हुई है और वो निब जो ऊपर फंसी हुई है
तो जब तक वो ऊपर फंसी रहती है तभी तक ये शाफ्ट घूमती है, जब नीचे की तरफ वो निब रहती है तब ये नहीं घूमती है, क्योंकि इसमें इस निब का ही इसमें रोल रहता है। इससे जब बुल गियर से कनेक्ट करती है तभी जाके ये शाफ्ट को घुमाती है और ब्लेड बाहर आता है, नहीं तो सिर्फ ये बड़ा गियर ही घूमता रहता है। तो अभी हम दोनों तरफ से इसको साफ़ कर लेंगे, और क्योंकि इसमें थोड़े से टक बन गए हैं यहाँ पे शाफ्ट में, तो उसको भी हम देख लेंगे। थोड़ा इस पर ग्राइंडर से या फिर रेगमार से हम इसको थोड़ा साफ़ कर लेंगे, जिससे कि थोड़ा प्लेन हो जाए। और फिर इसको, क्योंकि अभी हम इस कंडीशन में नहीं है कि इसके सारे बुश चेंज भी कर दें, क्योंकि अभी ये चल जाएगी, इसमें अभी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर बैरिंग इसमें ख़राब हुआ रहता तो तब हमें इमीडिएट वो चेंज करना पड़ता, लेकिन बुश में इतनी जल्दी प्रॉब्लम नहीं आएगी, वो चल जाएगी अभी। तो हम इसको जस्ट इसके जो ग्रूव हैं वो साफ़ करके और इसको पैक कर देंगे, और अभी हम इससे काम ले सकते हैं। इसकी ऐसी कंडीशन अभी नहीं है कि हम इसमें कोई बैरिंग चेंज करें या फिर ये सारे के सारे बुश चेंज करें, अभी ये उस कंडीशन में नहीं है। अभी इसके बुश चल जाएंगे ये, नहीं तो अगर इसमें बुश की हमें चेंज करने की आवश्यकता होती तो हम उसकी भी वीडियो बनाते, लेकिन अभी ज़रूरत नहीं है, तो सिर्फ वीडियो के लिए बुश चेंज नहीं कर सकते। तो जब कभी बुश का काम होगा तो हम वो भी वीडियो आपको बनाकर ज़रूर दिखाएंगे। तो अभी हम इसको पैक कर देते हैं। तो ये निब रहती है, इसके बारे में हम कह रहे थे, इसमें एक स्प्रिंग रहता है जो इसको ऊपर की तरफ धक्का देता है, और तब जाके ये ऊपर बड़े गियर में कनेक्ट होती है, और शाफ्ट बड़े गियर के साथ तब जाके चलती है। और कपलिंग कैम जो रहती है इसके ऊपर रखी हुई, उसको स्प्रिंग खींचता है, तब ये नीचे की तरफ दबी रहती है, और इसका कनेक्शन यहाँ से बड़े गियर से हट जाता है। उस कंडीशन में इसका जो गुटका या ब्लेड जो हम कह देते हैं वो बाहर नहीं आता है। तो अभी हमने ये लगा दिया है, और इसकी पैकिंग के लिए हम इसमें सिलिकॉन इस पर लगा देते हैं और इसको प्लेट को टाइट कर देते हैं। बाकी आपको पता है कि इसको हैंडल कैसे लगाना है, इसका स्प्रिंग कैसे लगाना, वो सब आपको पता ही है। तो हमने इसका सब कुछ ये लगा दिया है, और अब ये क्योंकि हमने सारे पार्ट सही से लगाए हैं और इसमें ज़्यादा पार्ट अंदर रहते भी नहीं हैं, तो उस हिसाब से हम इसको बेफिक्र होकर इसको टाइट कर देंगे, इसके बोल्ट टाइट कर देंगे, और ये हम बेफिक्र होकर चला सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें कोई कमी छोड़ी नहीं है। तो ध्यान से इसका काम करना चाहिए जब अंदर इसमें काम करें, तो क्योंकि बाद में बार बार खोलने में बड़ी दिक्कत होती है, बहुत सारे बोल्ट इससे खोलने पड़ते हैं। अगर थोड़ी सी भी गलती हम अंदर छोड़ देते हैं इसमें, तो टेफलन टेप लगा के हम इसका नीचे का जो प्लग है इसका वो लगा देंगे, जो नीचे इसमें ऑयल के लिए लगा रहता है, और यहाँ का बोल्ट खोल के यहाँ से हम इसमें ऑयल डाल देंगे। और ऑयल हम इसमें 140 नंबर का जो गियर ऑयल है वो हम इसमें डाल रहे हैं, और इसमें 7 लीटर हम डालेंगे, क्योंकि इसमें थोड़ा ज़्यादा डलता है। पहले 5 लीटर ही डलता था, 3 से 5 लीटर, अब लेकिन 5 से 7 लीटर इसमें आ जाता है। तो 7 लीटर हम इसमें डालेंगे अभी, और 7 लीटर डालने के बाद में ऑयल के हम इसकी बेल्ट लगा देते हैं, और बेल्ट को फिर यहाँ से एडजस्टर से टाइट भी कर देते हैं, और तब जाके इसको हम चला के देख लेते हैं फिर भी। लेकिन चलेगी तो ज़रूर, क्योंकि हमने इसमें कोई कमी ऐसी छोड़ी नहीं है। लेकिन फिर भी हमें ये देखना है कि पहले जितना साउंड है या अभी थोड़ा कम हुआ है। हाँ दबा, वहीं जाके दबा। हाँ वहीं जाके दबा बस। तो साउंड अभी कम हुआ है, क्योंकि पहले बहुत ज़्यादा रगड़ खा के चल रही थी। अब इसके ग्रूव में ऑयल चला गया है, तो अभी ये चल जाएगी। बुश अभी चेंज नहीं